जय श्री राम। श्री मनोकामना सिद्ध हनुमानजी मंदिर महुआ में फरी एक बार हूँ घनश्याम कन्हैया आपनी समक्ष आवी रह्या छीए बटुक भोजन लईने। जय श्री राम। अमारी आ चेनल ने सब्सक्राइब करो, फॉलो करो और शेर करो, जेथी करीने अमे आवा ने आवा बटुक भोजन करावता रहीए। जय श्री राम। जय श्री राम। श्री मनोकामना सिद्ध हनुमानजी मंदिर महुआ आज रोज तारीख 3 ऑगस्ट 2025 रोज बटुक भोजन राखेल है। बटुक भोजन की प्रसादी में बटेटा पौवा। आजनु बटुक भोजन स्वर्गीय पटेल शंभुभाई अर्जणभाई तथा साकरबेन शंभुभाई पटेल स्मरणार्थे बटुक भोजन राखवामां आवेल छे। बटुक भोजन शंभुभाई पटेलनो परिवार करावे छे। जय सिया राम। श्री गुरु चरण सरोज रज निज मन मुकुर सुधारी। बरनउँ रघुबर बिमल जसु जो दायकु फल चारि। बुद्धिहीन तनु जानिके सुमिरो पवन कुमार। बल बुद्धि विद्या देहु मोहि हरहु कलेश विकार। जय हनुमान ज्ञान गुण सागर। जय कपीस तिहु लोक उजागर। रामदूत अतुलित बल धामा। अंजनी पुत्र पवन सुत नामा। महावीर विक्रम बजरंगी। कुमति निवार सुमति के संगी। कंचन बरन विराज सुबेसा। कानन कुंडल कुंचित केसा। हाथ वज्र और ध्वजा विराजे। कांधे मुंज जनेऊ साजे। शंकर सुवन केसरी नंदन। तेज प्रताप महाजगवंदन। विद्यावान गुणी अति चातुर। राम काज करिबे को आतुर। प्रभु चरित्र सुनिबे को रसिया। राम लखन सीता मन बसिया। सूक्ष्म रूप धरि सियहि दिखावा। विकट रूप धरि लंक जरावा। भीम रूप धरि असुर संहारे। रामचंद्र के काज संवारे। लाए सजीवन लखन जियाए। श्री रघुवीर हरषि उर लाए। रघुपति कीन्ही बहुत बड़ाई। तुम मम प्रिय भरतहि सम भाई। सहस बदन तुम्हरो जस गावे। अस कहि श्रीपति कंठ लगावे। सनकादिक ब्रह्मादि मुनीसा।